देन पार्ट फर्स्ट ऑफ सीपीसी सूट्स इन जनरल, सूट्स इन जनरल सेक्शन सेक्शन 9 to 35B, सेक्शन 9 to 35B कवर अंडर द पार्ट फर्स्ट ऑफ सीपीसी। फर्स्ट ऑफ ऑल सेक्शन 9 कोर्ट्स टू ट्राई ऑल सिविल सूट्स अनलेस पार्ट पावर ऑफ द कोर्ट जुरिसडिक्शन ऑफ द कोर्ट और सिविल कोर्ट्स टू ट्राई द ऑल सिविल सूट्स एक्सेप्ट एक्सप्रेसली और इम्प्लाइटली बार द कोर्ट्स शैल सब्जेक्ट टू द प्रोविजंस हियर इन कंटेंट हैव द जुरिसडिक्शन टू ट्राई ऑल सूट्स ऑफ द सिविल नेचर एक्सेप्टिंग द सूट ऑफ विच देयर कॉग्निजेंस इज ईदर एक्सप्रेसली और इम्प्लाइटली बार If by the express provision of the statute or impliedly barred the taking cognizance by the civil courts in respect of the any civil issue, except such expressly or impliedly barred, civil courts are competent to try the all suit of the civil nature as per the section 9 of the Civil Procedure Code. And there are two explanations attached with the section 9 of the CPC. And especially the explanation first is concerned to the meaning and definition of the suit of civil nature. What is the definition or meaning of suit of civil nature? Explained by the legislature in explanation first of section 9. What meaning has been assigned in the explanation first of the section 9 of CPC? A suit in which the right to property or to an office, right to property or to an office is contested is a suit of civil nature, notwithstanding that the such right may depend entirely on the decision of the questions as to the religious rites and ceremonies. A suit in which right to property is contested or disputed, or right to office is contested or disputed, is called the suit of civil nature as per the explanation first of section 9. The concern rights, the right to property or right to office may depends upon the decision of the questions related to the religious rites or religious ceremonies. Because the main issue is the civil issue, right to property is the civil issue, right to office is the civil issue, though it depends upon the religious rites or ceremony, the dependency upon the religious rites or ceremony shall not bar the nature of the civil suit as per the explanation first of section 9. And explanation second, that is concerned to the right to office only. For the purpose of this section, it is immaterial whether or not any fee are attached to the office referred in the explanation first, or whether or not the such office is attached to a particular place. If any fee is prescribed for the that office and any right to office is contested, disputed, that suit is considered a suit of civil nature. Even a person work honorary without any fee or the salary or remuneration, and if there is any dispute related to the right to office, that suit is considered a suit of civil nature. That office is attached with a particular place, that suit is civil nature, and not attached with any particular place, that suit is considered a suit of civil nature. Means the fee prescribed or not, attached with the particular place or not, these things are immaterial for the purpose of the section 9 of the Civil Procedure Code. A civil court have the jurisdiction to try a suit if two conditions are fulfilled. The suit must be of a civil nature, and second one, the cognizance of the such a suit should not have been expressly or impliedly part. Suit must be of a civil nature, and the cognizance of the such suit is not expressly or impliedly barred by the any statute or the general principle of the law. The civil court shall have the power to try the all suit of the civil nature as per section 9 of the Civil Procedure Code. Two explanations added to the section extend the operation of the section to the religious matters where the right to property or the office is involved, irrespective of whether any fee is attached to the office or not. So, a suit in which the right to property or to an office is contested is a suit of civil nature within the meaning of the explanation
फर्स्ट ऑफ द सेक्शन 9, इवन सच राइट मे डिपेंड्स ऑन द डिसीजन ऑफ अ क्वेश्चन एज टू द रिलीजियस राइट्स और सेरेमनीज. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द सूट एक्सप्रेसली बट कॉग्निजेंस ऑफ द सूट इज एक्सप्रेसली बट फॉर द सिविल कोर्ट. अ सूट इज सेट टू बी एक्सप्रेसली बट व्हेन इट इज बट बाय द एनी इनएक्टमेंट फॉर द टाइम बीइंग इनफोर्स. सो मेनी एग्जाम्पल वी मे कॉट इन रेस्पेक्ट ऑफ द दिस थिंग लाइक द राजस्थान रेंट कंट्रोल एक्ट सेक्शन 18 सब सेक्शन फर्स्ट बट द जुडिक्शन ऑफ द सिविल कोर्ट. द एनी मैटर विच कम्स इन टू द jurisdiction of the rent tribunal or appellant rent tribunal etc. civil court shall have no jurisdiction to entertain the such dispute etc. it is expressly provided under subsection 1st of section 18 of the Rajasthan Rent Control Act. Similarly, the section 259 of the Rajasthan Land Revenue Act 1956, in respect of the dispute or matter, the revenue courts have the jurisdiction to entertain the suit or proceeding. The civil courts shall have no jurisdiction to entertain that suit or the proceeding. It is expressly provided under section 259 of the Rajasthan Land Revenue Act. Similarly, section 145 of the Electricity Act 2003, section 293 of the Income Tax Act 1961, section 61 of the IT Act, Information Technology Act 2000, Rajasthan Tenancy Act section 256 read with the third schedule of that act, where expressly barred the jurisdiction of the civil court to entertain the certain suits or certain proceedings. And what is the meaning of the suits impliedly barred under section 9 of the CPC? A suit is said to be impliedly barred when it is barred by the general principle of the law against the suit against the public policy, purely political or religious matters involved. These suits are considered impliedly barred for the civil courts as per the interpretation of the section 9 of the CPC. Though there is no express provision under any statute or any timing in force law regarding the barred of the jurisdiction of the civil court, but is the barred is based upon that suit is against the public policy and that suit is against the general principle of the law and also purely political and religious matters involved, means the main issue is not a civil issue. If main issue is the political issue or the religious matter, the cognizance of the such suit is considered impliedly barred for the civil court under section 9 of the CPC. Dhara 9 dekhenge aap Hindi mein. Abhivyakt ya vivakshit roop se varjit ke sivay, civil nyayalay sabhi civil prakriti ke vadon ka sangyan ya vicharan karne ke liye saksham hai. Yadi किसी सिविल वाद का संज्ञान लेना या विचारण करना सिविल न्यायालय के लिए अभिव्यक्त या विवक्षित रूप से वर्जित है, उसका विचारण नहीं कर सकते सिविल कोर्ट. बट जिनका वर्जित नहीं है, बार्ड नहीं है, उन सभी सिविल प्रकृति के वादों का विचारण करने के लिए सिविल कोर्ट है वो क्या है, कॉम्पिटेंट है, सक्षम है इस धारा 9 के अब अनुसार. सिविल प्रकृति का जो वाद है इसका मतलब क्या है, इसकी परिभाषा जो है स्पष्टीकरण फर्स्ट में दे रखी है. क्या परिभाषा दे रखी है स्पष्टीकरण फर्स्ट में सिविल प्रकृति के वाद की? ऐसा वाद जिसमें संपत्ति संबंधी अधिकार या पद संबंधी अधिकार क्या है, प्रतिवादित है. ऐसा कोई वाद जिसमें संपत्ति संबंधी अधिकार या पद संबंधी अधिकार क्या है, विवादित है, डिस्प्यूटेड है, कंटेस्टेड है, प्रतिवादित है, वो वाद क्या कहलाएगा, वो सिविल प्रकृति का वाद कहलाएगा इस धारा 9 के अर्थ में, चाहे उसका विनिश्चय धार्मिक कृत्यों या संस्कारों संबंधी प्रश्नों के विनिश्चय पर पूर्ण रूप से निर्भर करता है. उस संपत्ति संबंधी अधिकार या पद संबंधी अधिकार का जो है विनिश्चय जो है वो, या ऐसा अधिकार जो है वो धार्मिक कृत्य और संस्कार जो है उनसे संबंधित प्रश्नों पर पूर्ण रूप से वो अधिकार निर्भर करता है, उसके बावजूद भी है वो क्या होगा, वो मुख्य विवाद क्या है, संपत्ति के अधिकार का है, मुख्य विवाद क्या है, पद के अधिकार का है, इसलिए वो वाद है वो क्या कहलाएगा, वो सिविल प्रकृति का वाद है वो कहलाएगा. स्पष्टीकरण 2 देखेंगे आप, इस धारा के प्रयोजन के लिए यह बात तात्विक नहीं है, मींस है वो महत्वपूर्ण नहीं है, है वो सारवान है वो नहीं है, अतात्विक है कि स्पष्टीकरण फर्स्ट में किसकी आवाज आ रही भाई, कौन कर रहा है टक टक. स्पष्टीकरण फर्स्ट में निर्दिष्ट पद के लिए कोई फीस है या नहीं, या ऐसा पद किसी विशेष स्थान से जुड़ा हुआ है या नहीं.
वो पद जो स्पष्टीकरण फर्स्ट में पढ़ा हमने, पद संबंधी अधिकार का प्रतिवादित होना, उस पद के लिए कोई फीस निर्धारित है तो भी वो क्या होगा, सिविल प्रकृति का वाद है। और कोई यदि बिना मान दे के भी वो काम करता है, बिना फीस के भी वो कार्य वो करता है, क्या कहते हैं उसको हिंदी में, ऑनरेरी के लिए क्या वर्ड है दूसरा, अब चर कुछ टिपिकल वर्ड है उसमें, अवेतनिक वगैरह भी कह सकते हो आप, हाँ, तो जो भी है उसके लिए बिना वेतन के, बिना पारिश्रमिक के, बिना फीस के भी कार्य कर रहा है, बट उस पद को वो धारण कर रहा है जिसको लेके डिस्प्यूट हुआ है, तो वो सिविल प्रकृति का वाद है वो माना जाएगा। और वो पद किसी विशेष स्थान से जुड़ा हुआ है तो भी वो सिविल प्रकृति का वाद है, और किसी विशेष स्थान से जुड़ा हुआ नहीं भी है तो भी वो सिविल प्रकृति का वाद है। मींस उसके लिए फीस निर्धारित होना या नहीं होना ये इमेटेरियल है, और पर्टिकुलर प्लेस से उसका अटैचमेंट होना या नहीं होना यह भी अब इमेटेरियल है। ऐसा है तो भी वो सिविल प्रकृति का वाद माना जाएगा, और नहीं है फीस, नहीं है पर्टिकुलर प्लेस से अटैच, तो भी वो क्या माना जाएगा, सिविल प्रकृति का वाद है वो माना जाएगा। यह जरूरी नहीं है कि उसके लिए कोई वेतन या उसको कोई पारिश्रमिक या फीस मिलती है तभी वो सिविल प्रकृति का वाद माना जाएगा। अवैतनिक या बिना वेतन के भी वो काम करता है किसी पद पर, और उस पद को लेकर वो विवाद हो जाता है, उसको इलीगली डिस्पजेस कर दिया जाए उस ऑफिस से, उस पद से, तो वो सिविल प्रकृति का वाद है वो माना जाएगा। अभिव्यक्त रूप से संज्ञान का वर्जित होना, धारा 9 में जो शब्दावली यूज ली गई थी, एक तो अभिव्यक्त वर्जित और दूसरा विवक्षित वर्जित। इस अभिव्यक्त रूप से संज्ञान के वर्जित का क्या मतलब है, जैसे राजस्व मामले, श्रम अधिकरण द्वारा विचारणीय मामले, चुनाव अधिकरण, क्रय अधिकरण, कर अधिकरण, इनके द्वारा विचारने, वैसे अभिव्यक्त रूप से संज्ञान के वर्जित का मतलब क्या है, किसी संविधि के अभिव्यक्त प्रावधान से यदि सिविल न्यायालय के क्षेत्राधिकार को क्या कर रखा है, वर्जित कर रखा, किसी एक सेक्शन में, किसी एक प्रोविजन में जो है वो सिविल कोर्ट के जुडिक्शन को बाढ़ कर रखा है, वर्जित कर रखा है, तो वो क्या कहलाएगा, वो एक्सप्रेस बाढ़ कहलाएगा। एक्सप्रेस का मतलब बाढ़ बाय द एक्सप्रेस प्रोविजन ऑफ एनी लॉ टाइमिंग इनफोर्स और बाय एनी स्टेट्यूट। जैसे राजस्थान किराया नियंत्रण जो अधिनियम है आपका 2001 का, उसकी धारा 18 की उपधारा 1 आप पढ़ेंगे तो वहां सिविल न्यायालय के क्षेत्राधिकार को अभिव्यक्त रूप से वर्जित कर रखा है कि जो मामले जो है इस रेंट कंट्रोल एक्ट में कवर होते हैं, लैंडलॉर्ड और टीनेंट के बीच में जो डिस्प्यूट है टीनेंसी को लेके, किराएदारी को लेके, उन विवादों के बारे में एक्सक्लूसिव जुडिक्शन किसके पास होगा, रेंट ट्रिब्यूनल के पास होगा, क्रय अधिकरण के पास होगा। मींस सिविल कोर्ट के जुडिक्शन को क्या कर दिया गया, उसमें वर्जित है वो कर दिया गया। सिमिलरली आप देखेंगे राजस्थान भू राजस्व अधिनियम 1956 की धारा 259 में अभिव्यक्त प्रावधान दे रखा है सिविल न्यायालय के क्षेत्राधिकार का वर्जन, क्या टाइटल है उसका, 259 का, बार ऑफ जुडिक्शन ऑफ सिविल कोर्ट, और उसमें यह प्रावधान दे रखा है कि इस राजस्थान लैंड रेवेन्यू एक्ट में जो कवर होने वाले रेवेन्यू डिस्प्यूट है, राजस्व जो है वो मामले है, उनको, उनसे संबंधित जो वाद और कार्रवाइयां हैं उनको सुनने का क्षेत्राधिकार किसके पास है, रेवेन्यू कोर्ट्स के पास है, राजस्व न्यायालय जो उस कोर्ट उस लॉ में एस्टेब्लिश किए गए उनके पास है, सिविल कोर्ट के जुडिक्शन को उन वाद या कार्रवाई को सुनने का क्षेत्राधिकार नहीं है, ऐसा एक्सप्रेस प्रोविजन जो है 259 ऑफ राजस्थान लैंड रेवेन्यू एक्ट में दे रखा, तो ये भी क्या है, एक्सप्रेस बार ऑफ जुडिक्शन ऑफ सिविल कोर्ट है। सिमिलरली आप इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2003 जो है उसकी धारा 145 पढ़ेंगे 145, जिसमें एडजुडिकेटिंग ऑथोरिटी को कोई पावर दे रखी है, न्याय निर्णय प्राधिकारी को, कुछ इलेक्ट्रिसिटी जो डिस्प्यूट है उनके बारे में, और उसके लिए सिविल कोर्ट का जुडिक्शन क्या कर रखा है, बाढ़ कर रखा है, सिविल न्यायालय का क्षेत्राधिकार नहीं होगा, वो एडजुडिकेटिंग ऑथोरिटी जो सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट का कोई ऑफिसर है इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट का, तो उसके द्वारा ही कुछ है वो मैटर्स है वो देखे जाएंगे, तो सिविल न्यायालय के क्षेत्राधिकार को उसमें भी अभिव्यक्त रूप से वर्जित किया गया। इसी तरीके से आप इनकम टैक्स एक्ट का सेक्शन 293 देखेंगे, जो पावर इनकम टैक्स ट्रिब्यूनल एटसेट्रा को दे रखी है इनकम टैक्स एक्ट के अंदर इनकम टैक्स से रिलेटेड डिस्प्यूट्स में, उसमें सिविल कोर्ट का जुडिक्शन वर्जित है, सेक्शन 293 में ऐसा एक्सप्रेस प्रोविजन दे रखा, तो यह भी सिविल न्यायालय के अभिव्यक्त वर्जन में कवर होगा। आईटी एक्ट का सेक्शन 61 देखेंगे आप, सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 जो है
उसके भी धारा एक सेट के अंदर सिविल कोर्ट के जुडिक्शन को क्या कर रखा है, वर्जित है, वो कर रखा है, जिन मैटर्स में कंट्रोलर एडजुडिकेटिंग ऑथोरिटी या अदरवाइज किसी है वो बोर्ड वगैरह को है वो पावर है वो दे रखी, तो कंसर्न बोर्ड है वो पावर एक्सरसाइज करेगा, सिविल कोर्ट का जुडिक्शन है वो वर्जित है। और इसी तरीके से राजस्थान काश्तकारी अधिनियम 1955 जो है उसकी धारा 256 सपठित अनुसूची थर्ड, उस अधिनियम की जो थर्ड शेड्यूल है और उस अधिनियम की धारा 256, इन दोनों का जो है वो संयुक्त प्रभाव है वो क्या है, बार ऑफ जुडिक्शन ऑफ सिविल कोर्ट, सिविल न्यायालय के क्षेत्राधिकार को वर्जित कर रखा है कि जिन मामलों को सुनने का जुडिक्शन रेवेन्यू कोर्ट्स के पास है वो टीनेंसी एक्ट के अंतर्गत उन विवादों के संदर्भ में वाद या कार्रवाई को सुनने का क्षेत्राधिकार सिविल कोर्ट को नहीं होगा, ऐसा एक्सप्रेस प्रोविजन 256 रीड विद थर्ड शेड्यूल ऑफ एबो टेनेंसी एक्ट में दे रखा है। तो ये सभी एग्जाम्पल किस बात के थे, एक्सप्रेस पार्ट मींस किसी न किसी एक प्रोविजन में सेक्शन में सिविल कोर्ट के जुडिक्शन का बार होने का एक्सप्रेस प्रोविजन दे रखा है, इसलिए ये क्या है, अभिव्यक्त वो वर्जन में वो कवर होते हैं। फिर ये दूसरी कैटेगरी क्या है, इंप्लाइड लिबाट, विवक्षित रूप से संज्ञान का वर्जित होना, इसमें आपको डीप में नहीं जाना है, मोटा मोटा याद रखना है, जैसे सूट अगेंस्ट पब्लिक पॉलिसी, लोक नीति के विरुद्ध कोई वाद है उनका संज्ञान लेना जो है वो कोर्ट के लिए है, वो क्या है, इंप्लाइडली बार्ड है। सिमिलरली सूट अगेंस्ट द जनरल प्रिंसिपल ऑफ लॉ, विधि के जो सामान्य सिद्धांत है उनके अगेंस्ट या उनके विरोध में कोई वाद है उनका भी संज्ञान लेना विवक्षित रूप से वर्जित है। एंड थर्ड द सूट इन्वॉल्व द प्योरली पॉलिटिकल एंड रिलीजियस मैटर्स इश्यूज, विशुद्ध रूप से राजनीतिक और धार्मिक जो है वो विवाद है उन वादों का भी वो संज्ञान लेना या उनका विचारण करना सिविल न्यायालय के लिए जो है वो क्या है, विवक्षित रूप से वर्जित है। कोई रिट लग सकती है उसमें वो अलग बात है, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में जो है वो फ्रीडम ऑफ रिलीजन के संदर्भ में रिट लाई कर सकती है, बट सिविल सूट है वो क्या है, इंप्लाइटली है वो बात। यदि हमें इंटरव्यू में ऐसा पूछ ले कि साहब सिविल वाद से या सिविल प्रकृति के वाद से आप क्या समझते हैं, तो हम थोड़ा बैरक से हटके भी आंसर दे सकते हैं। मेन एग्जाम में आएगा तब तो आपको एक्सप्लेनेशन फर्स्ट से कंसर्न रहना है कि ऐसा कोई सूट जिसमें राइट टू ऑफिस और राइट टू प्रॉपर्टी कंटेस्टेड है वो सूट क्या है, सूट ऑफ सिविल नेचर है, जहां संपत्ति संबंधी अधिकार या पद संबंधी अधिकार विवादित या प्रतिवादित है तो ऐसा वाद क्या कहलाएगा, वो सिविल प्रकृति का वाद कहलाएगा। बट इंटरव्यू में यदि ये क्वेश्चन पूछा जाए तो थोड़ा सा आप हटके भी आंसर दे सकते हैं, सूट इंस्टीट्यूटेड फॉर इन्फोर्समेंट ऑफ द एनी सिविल राइट बिफोर द कॉम्पिटेंट सिविल कोर्ट इज कॉल्ड सिविल सूट, सिविल अधिकारों के प्रवर्तन के लिए वो सक्षम सिविल न्यायालय के समक्ष कोई वाद संस्थित किया गया है तो वो क्या कहलाएगा, वो भी सिविल प्रकृति का वाद कहलाएगा। तो ये वाला जो विशेष नोट ये आपको इंटरव्यू में हेल्पफुल हो सकता है, मेन एग्जाम में या प्रीलिम्स में क्वेश्चन आएगा तो आपको एक्सप्लेनेशन फर्स्ट से ही उसका आंसर देना है। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ज्यूरिस्डिक्शन, क्षेत्राधिकार जो शब्द है इसका क्या मतलब है, सेक्शन 9 के अंदर द सिविल कोर्ट शैल हैव पावर टू ट्राई द सूट ऑफ सिविल नेचर, ज्यूरिस्डिक्शन जो है वो क्या है, ये कोर्ट की पावर है किस तरीके की, वाद के पक्षकारों के बीच में जो विवादग्रस्त विषय वस्तु है उसको सुनने और उसको अवधारित करने की शक्ति है, पावर ऑफ द कोर्ट टू हियर एंड डिटरमाइन द मैटर इन कॉन्ट्रोवर्सी बिटवीन द पार्टीज, वाद के पक्षकारों के बीच में जो विवादग्रस्त विषय है विवादग्रस्त बिंदु है उनको सुनने और उनको अवधारित करने की कोर्ट की पावर क्या कहलाती है, क्षेत्राधिकार है वो कहलाती है। और कोर्ट के द्वारा एडजुडिकेशन न्याय निर्णय या उस पर अपनी न्यायिक शक्ति जुडिशियल पावर जो है उसका प्रयोग करना किसके संदर्भ में, मैटर इन कॉन्ट्रावर्सी के संदर्भ में, विवादग्रस्त विषयों के संदर्भ में वो ज्यूरिस्डिक्शन है वो कहलाता है। कितने प्रकार का होता है ये ज्यूरिस्डिक्शन, ज्यूरिस्डिक्शन को हम 3-4 प्रकारों से वो देख सकते हैं, इस पर भी क्वेश्चन आ जाता है ऑब्जेक्टिव पेपर में। सबसे पहला टेरिटोरियल ज्यूरिस्डिक्शन, सेकेंड पिकिनरी ज्यूरिस्डिक्शन, थर्ड ज्यूरिस्डिक्शन एज टू द सब्जेक्ट मैटर, एंड फोर्थ ओरिजिनल और एपिलेट। प्रादेशिक क्षेत्राधिकार जिसको हम स्थानीय क्षेत्राधिकार भी कहते हैं, और इसका बेसिस क्या है, टेरिटरी, क्षेत्र जो है एरिया, इसके बेसिस पे जो है वो टेरिटोरियल ज्यूरिस्डिक्शन है। पिकनरी ज्यूरिस्डिक्शन जो है वो वैल्यू ऑफ सूट, वाद की जो है वो मूल्य क्या है उसके बेसिस पे वो तय होता है।
और तीसरा जो है विषय वस्तु संबंधी क्षेत्राधिकार, फैमिली मैटर में फैमिली कोर्ट का जुरिस्डिक्शन होगा, रेंट जो है वो कंट्रोल एक्ट के अंदर, जो टेनेंसी से रिलेटेड किरायेदारी से संबंधित जो है वो विवाद है, रेंट ट्रिब्यूनल का है वो जुरिस्डिक्शन होगा, कॉमर्शियल डिस्प्यूट है तो कॉमर्शियल कोर्ट का है वो जुरिस्डिक्शन होगा, लेबर डिस्प्यूट है तो लेबर कोर्ट्स या है वो लेबर ट्रिब्यूनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल का है वो जुरिस्डिक्शन होगा। तो ये सारा क्या है, ये सब्जेक्ट मैटर के बेसिस पे, ये विषय वस्तु के आधार पर जो है वो जुरिस्डिक्शन है। और एक लास्ट कैटेगरी और है आरंभिक या अपीलीय क्षेत्राधिकार। कुछ कोर्ट्स ऐसे हैं जिनको ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन है, सूट और प्रोसीडिंग ओरिजिनली कंसर्न कोर्ट्स के समक्ष है वो इनिशिएट की जाती है, और कुछ कोर्ट्स ऐसे हैं जिनके पास अपीलेट जुरिस्डिक्शन है, अपील को सुनने का क्षेत्राधिकार है, लाइक डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, जो उनके सबॉर्डिनेट कोर्ट्स के डिसीजंस के अगेंस्ट है वो अपील को सुनते हैं। अपीलीय न्यायालय में यदि भारत में है वो कौन कौन से कोर्ट है, फर्स्ट अपीलेट कोर्ट डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है जो सिविल जज और सीनियर सिविल जज के डिसीजन या डिग्री के अगेंस्ट है वो अपील सुनता है, हाई कोर्ट जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के जो भी है वो डिसीजन है, डिग्री है, अपील ऑर्डर है, उनकी अपील सुनता है, और अपील जो है वो सुप्रीम कोर्ट में भी जाती है, कॉन्स्टिट्यूशन के जो प्रोविजन और सीपीसी के 109 रीड विद ऑर्डर 45 के अंदर। तो जिला न्यायालय, उच्च न्यायालय और जो सर्वोच्च न्यायालय है वो क्या है, क्या हो रहा है भैया ये, तो ये तीन प्रकार के कोर्ट है वो क्या है, अपीलेट कोर्ट है। और ओरिजिनल जुडिक्शन की बात की जाए तो सिविल जज, सीनियर सिविल जज एंड डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, कोर्ट ऑफ सिविल जज, कोर्ट ऑफ सीनियर सिविल जज एंड डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, ये तीन प्रकार के कोर्ट है वो क्या है, राजस्थान के रेफरेंस में ये तीन प्रकार के कोर्ट ओरिजिनल कोर्ट है, बट कुछ स्टेट्स में ऐसा है जिसमें हाई कोर्ट के पास भी ओरिजिनल जुडिक्शन है। राजस्थान में सिविल न्यायाधीश का न्यायालय जिसके लिए आप लोग है वो तैयारी कर रहे हैं, फिर वरिष्ठ सिविल न्यायाधीश का न्यायालय और तीसरा जिला न्यायालय, ये तीन प्रकार के कोर्ट है वो क्या है, ये आरंभिक क्षेत्राधिकार है वो रखते हैं, ओरिजिनली सूट या प्रोसीडिंग है वो इन कोर्ट्स के समक्ष है वो इंस्टीट्यूट या है वो प्रारंभ है वो की जाती है। देन एग्जाम्पल ऑफ द सूट ऑफ सिविल नेचर, यहां से भी प्रीलिम्स या ऑब्जेक्टिव पेपर में क्वेश्चंस आते हैं, विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ सूट ऑफ सिविल नेचर, विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज अ सूट ऑफ अ सिविल नेचर, निम्न में से कौन सा सिविल प्रकृति का वाद है या निम्न में से कौन सा सिविल प्रकृति का वाद नहीं है, ऐसा प्रश्न भी पूछा जाता है। तो कुछ है वो आपको तैयार करने, ये सब रूलिंग पर है वो बेस्ड है, लाइक द सूट इन विच राइट टू प्रॉपर्टी इज इन्वॉल्व, दैट इज अ सूट ऑफ सिविल नेचर, राइट टू वर्शिप, सूट रिलेटेड टू द राइट टू वर्शिप इज ऑल्सो कंसिडर्ड अ सूट ऑफ सिविल नेचर, राइट टू टेकिंग आउट ऑफ द रिलीजियस प्रोसेशन इट इज ऑल्सो कंसिडर्ड अ सूट ऑफ सिविल नेचर, नेक्स्ट वन राइट टू शेयर्स इन ऑफरिंग इज कंसिडर्ड अ सूट ऑफ सिविल नेचर, सूट फॉर द स्पेसिफिक परफॉर्मेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट और डैमेजेस फॉर द ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट इज कंसिडर्ड अ सूट ऑफ सिविल नेचर, नेक्स्ट वन सूट फॉर डैमेजेस फॉर सिविल रॉन्ग्स टॉर्टियस एक्ट एटसेट्रा इज कंसिडर्ड अ सिविल सूट, स्पेसिफिक रिलीफ्स इंजेक्शन सूट एटसेट्रा आर कंसिडर्ड, कैंसिलेशन ऑफ द इंस्ट्रूमेंट आर कंसिडर्ड अ सूट ऑफ सिविल नेचर, रेस्टिट्यूशन ऑफ द कंजुगल राइट्स इज ऑल्सो अ सूट ऑफ सिविल नेचर, डिसोल्यूशन ऑफ द मैरिजेस आर कंसिडर्ड अ सूट ऑफ सिविल नेचर, suits for the arrears of the rents are considered suit of civil nature, suit for accounts is also considered a suit of civil nature, right for franchise is also considered a suit of civil nature, hereditary offices are considered a suit of civil nature if dispute is concerned to the this office, right to yajman vrittis are considered a suit of civil nature, and suit against the wrongful dismissal from the service and for salaries etc are considered a suit of civil nature, even suit for the correction in date of birth, suit for correction of the date of birth is considered a suit of civil nature, and which suits are not considered a suit of civil nature, like suit involve the principally caste questions, caste issues are not considered a suit of civil nature, purely religious rites or ceremonies are not considered a suit of civil nature, suit for upholding the mere dignity or honor is not considered a suit of civil nature, and suit for recovery of voluntary payments offering is not considered a suit of civil nature, and suit against the expulsions from the caste etc are not considered a suit of civil nature. Iske baad bhi kuch ye aur bhi interpretation de rakha hai, ye main aapke liye chhodta hu padhne ke liye.
just meaning of jurisdiction in English. Jurisdiction means a power to hear and determine the subject matter in controversy between the parties to a suit and adjudicate or exercise the any judicial power on the them is called the jurisdiction. What are the kinds of the jurisdiction in section 9 of the CPC? The territorial jurisdiction, which is based upon the territory. Another is the pecuniary jurisdiction, which is based upon the value of the suit. Third one is the jurisdiction as to the subject matter. And fourth one is the original and appellate jurisdiction. निम्नलिखित जो है वो वाद है वो सिविल प्रकृति के वाद माने जाते हैं धारा 9 के है वो प्रयोजन के लिए जैसे पूजा का अधिकार का कोई वाद है वो सिविल प्रकृति का वाद माना जाता है बहुत सारा कंफ्यूजन है इस पर राइट टू वर्शिप सीधा धर्म से जोड़ देते हैं हम उसके बावजूद भी ये क्या है ये सिविल प्रकृति का वाद है ये सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग्स है इसके ऊपर आपको बुक में और पढ़ेंगे आप सीके टकवानी या टीपी त्रिपाठी वगैरह तो जजमेंट्स भी मिल जाएंगे जजमेंट के नाम एग्जाम में पूछे नहीं जाते इसलिए मैंने नोट करना ठीक नहीं समझा बट ये जरूर पूछे जाते हैं कि इनमें से कौन सा सिविल नेचर का सूट है या नहीं धार्मिक या अन्य प्रकार का जुलूस निकालने का जो अधिकार है यह भी सिविल प्रकृति का वाद है मृत को दफनाने का अधिकार यह भी सिविल प्रकृति का है वो वाद है किसी व्यक्ति का संचालक या अध्यक्ष की हैसियत संबंधी अधिकार यहां पद संबंधी अधिकार जो है वो अंतर्वलित है इसलिए यह सिविल प्रकृति का वाद है मत देने के अधिकार से संबंधित कोई विवाद है वो भी सिविल प्रकृति का वाद है वो कहलाएगा विशिष्ट अनुतोष का अधिकार एसआरए में या अन्यथा कहीं दे रखा है वो भी सिविल प्रकृति का वाद है चाहे रेक्टिफिकेशन ऑफ इंस्ट्रूमेंट है कैंसिलेशन ऑफ इंस्ट्रूमेंट है रेसिशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है इंजेक्शन सूट्स है ये सारे है वो क्या है सिविल प्रकृति के वाद है सिविल अपकार के लिए क्षतिपूर्ति का वाद टॉर्ट एटसेट्रा के केस में जो है वो डेफेमेशन मैलिशियस प्रोसिक्यूशन नेग्लिजेंस बैटरी असॉल्ट रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट ट्रेसपास न्यूसेंस इनके केस में यदि जो है वो प्रतिकर का वाद संस्थित किया जाए तो वो सिविल प्रकृति का वाद है संविदा भंग के लिए क्षतिपूर्ति या प्रतिकर का वाद कॉन्ट्रैक्ट को ब्रीच कर दिया और उसमें कॉम्पनसेशन या डैमेजेस का सूट फाइल किया जाए सिविल प्रकृति का वाद है विवाह को विकटित करने का वाद या विवाह को शून्य करवाने का वाद सिविल प्रकृति का वाद है पद संबंधी अधिकार या पद के लिए कोई अब वाद है यह भी अब सिविल प्रकृति का वाद है संविदा के अंतर्गत अधिकार के प्रवर्तन के लिए वाद मीन्स संविदा की विनिर्दिष्ट अनुपालना का जो वाद है यह भी सिविल प्रकृति का वाद है प्रशासन या प्रबंध से संबंधित वाद यह भी सिविल प्रकृति का वाद है बकाया भाटक या किराए की वसूली का वाद यह भी सिविल प्रकृति का वाद है घोषणा संबंधी जो है वो वाद है एसआरए के सेक्शन 34 में या अन्यथा सिविल प्रकृति के वाद है जन्म तिथि में सुधार करने के लिए कोई वाद है यह भी सिविल प्रकृति का वाद है बंधकित संपत्ति के विक्रय के लिए कोई वाद है सूट फॉर सेल ऑफ मोर्गेज प्रॉपर्टी जो है यह भी सिविल प्रकृति का वाद है और जाति से बहिष्कृत करने से संबंधित वाद जो है इसको थोड़ा आप अलग रखना जाति से बहिष्कृत करने में दो अलग अलग बातें मान लो किसी को किसी खाने पे नहीं बुलाया तो इसमें कोई उसके सिविल राइट का वॉयलेशन है वो नहीं हुआ है किसी अब वो सामाजिक भोज या भोजन में नहीं बुलाया किसी व्यक्ति को बहिष्कृत कर दिया तो यहां सिविल अधिकारों का उल्लंघन नहीं हो रहा है इसलिए जो है ये सिविल प्रकृति का वाद नहीं है परंतु यदि किसी व्यक्ति के जो है वो साथ पूरा जाति से ही बहिष्कृत कर दिया उसके घर पे रिश्ते वगैरह करने जो है वो सब है वो बंद कर दिया तो ऐसी कंडीशन में उसके सिविल अधिकारों का उल्लंघन होता है उसको अपनी बेटी का रिश्ता अपने समाज वालों के साथ करने का अपने बेटे का रिश्ता अपने समाज वालों के साथ करने का जो उसका अधिकार है वो प्रभावित हो रहा है तो ऐसी कंडीशन में उसको सिविल प्रकृति का वाद माना जा सकता है जहां सिविल राइट इफेक्ट हो रहे हैं वहां माना जा सकता है और किसी खाने पे नहीं बुलाया आदि जो है तो ये सामाजिक जो अधिकार है उसका है वो उल्लंघन हुआ यहां किसी सिविल अधिकार का उल्लंघन नहीं है इसलिए उसको सिविल प्रकृति का वाद है वो नहीं माना जाएगा कौन से वाद है जिनको सिविल प्रकृति के वाद नहीं माने जाते मुख्यतः जातिगत प्रश्नों से संबंधित जो है वो वाद है मुख्यतः जातिगत प्रश्नों से संबंधित वाद सिविल प्रकृति का वाद है वो नहीं माने जाते जैसे जातिगत खाने पर नहीं बुलाना जो है ये सिविल प्रकृति का वाद है वो नहीं है विशुद्ध धार्मिक कृत्यों या संस्कारों से संबंधित वाद है ये भी सिविल प्रकृति का वाद नहीं है किसी पद के साथ जुड़ी हुई गरिमा की रक्षा के लिए कोई वाद ये भी सिविल प्रकृति का वाद नहीं है गोपनीयता के अधिकार से संबंधित वाद यह भी अब सिविल प्रकृति का वाद नहीं है स्वेच्छा से किए गए भुगतान के लिए कोई वाद यह भी सिविल प्रकृति का वाद नहीं है और
ये इंग्लिश में नहीं थे, दो एक्स्ट्रा है हिंदी में। औद्योगिक विवाद अधिनियम से संबंधित जो है वो डिस्प्यूट है वो भी सिविल प्रकृति के बाद नहीं माने जाएंगे, और लैंड एक्विजिशन एक्ट के अंतर्गत जो डिस्प्यूट है भूमि अधिग्रहण अधिनियम में उनको भी सिविल प्रकृति का वाद है वो नहीं माना जाता है।